हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पे। तो जैसा कि हमने आपको अपने पिछले वीडियो में प्रॉमिस किया था कि हम आप सभी के लिए गौ माता के बछड़े का एक वीडियो भी रिलीज़ करेंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि गौ माता अपने बछड़े को काफ़ी लाड प्यार कर रही हैं और बछड़ा काफ़ी स्वस्थ पैदा हुआ है। अभी थोड़ी देर हुई है इसको पैदा होते हुए और ये अपने पैरों पे भी खड़ा हो चुका है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हम आप सभी के लिए और भी अच्छे अच्छे कंटेंट्स बनाते रहें। धन्यवाद।